एक बार एक लोमड़ी को किसी बैल ने बचाया। लोमड़ी ने उसका बड़ा ही आभार माना। दादा, आपने मेरी जान बचा ली। मैं आपका उपकार कभी नहीं भूलूंगी। डर मत लोमड़ी, अब मैं हूँ तुम्हारे साथ। वो हाथ जोड़कर कहने लगी, दादा, आज से मैं तुम्हारा काम करूंगी, तुम्हारे साथ रहूंगी। साथ निभाना सच्चे दिल से लोमड़ी, विश्वास मत तोड़ना। कुछ दिनों तक तो सब ठीक ठाक चला, पर कुछ ही दिनों में लोमड़ी उब गई। बैल का जरा सा भी काम करना उसे बुरा ही लगता। बात बात पर वो खींच उठती। एक दिन की बात है कि दोनों रात में चने के खेत में घुस गए। हरी हरी फसल तैयार खड़ी थी। दोनों मुंह मार मार कर खाने लगे। लोमड़ी का पेट तो छोटा था, थोड़ी देर में भर गया, पर बैल खड़ा खाता ही रहा। कुछ देर तक लोमड़ी बैठी रही, फिर बोली, दादा, इतनी देर हो गई, जल्दी चलो। मुझे डर है कि कहीं खेत वाला ही ना आ जाए। पेट तो भर लूं या तो भूखी ही ले चलोगी? तू बाहर बैठ के देखती रह। जैसे ही खेत के मालिक के आने की आवाज सुनाई पड़े, धीरे से मुझे बता देना। लोमड़ी को मन ही मन गुस्सा आने लगा। वो बड़बड़ाने लगी, उसका पेट है कि खदान? ये तो है नहीं कि जल्दी से खा पी के चलता बने। रोज रोज मुझे 2 घंटे ऐसे ही बैठाता है। किसी दिन इसके चक्कर में मुझे भी मार पड़ेगी। बच्चू, आज तुम्हें भी सबक नहीं सिखाया तो मेरा नाम भी लोमड़ी नहीं। बैल खाते हुए 1-2 बार बीच बीच में पूछ भी लेता। कोई आ तो नहीं रहा? नहीं दादा, तुम जी भरकर आराम से खाओ, आज तो कोई आता नहीं लगता। लोमड़ी मीठी वाणी में बोली। बस फिर तो बैल पसर कर बैठ गया। चिंता छोड़कर वो खाने लगा। वो मन ही मन में खुश हो रहा था कि आज जैसा तृप्त होकर तो कभी नहीं खाया। पर उसकी ये सारी तृप्ति धरी रह गई। पीछे से तड़ाक तड़ाक 10-12 डंडे उस पर पड़े। उसे लगा आज तो सारी हड्डियां ही चटक जाएंगी। जैसे तैसे वो उठा, फिर बड़ी कठिनाई से लंगड़ाता लंगड़ाता, डंडे खाता और तमाम गाली सुनता हुआ खेत के बाहर आया। तूने मुझे बताया क्यों नहीं? गुस्से से अपनी आंखें लाल लाल करते हुए बैल ने पूछा। मैंने तो उस आदमी को देखा ही नहीं है। लोमड़ी साफ झूठ बोल गई। बैल उसकी मक्कारी समझ गया। वो भी बहुत दिनों से उसे सबक देने की सोच रहा था। आज तो वो गुस्से से दांत पीसने लगा। मन ही मन बोला, तेरी अक्ल ठिकाने न लगाई तो मेरा नाम भी हीरा बैल नहीं। 6 दिनों बाद बैल बोला, अरे सुनती है, नदी पार एक खेत में सुना है बड़ी भारी पूरी फसल हुई है। चलेगी क्या? नदी किनारे तुझे मेढक और चूहे भी मिल जाएंगे। सच दादा? तो चलो ना, अभी चलते हैं। लोमड़ी खुशी खुशी उनके लोभ में राजी हो गई। वो तो उस लोमड़ी का अधिक प्रिय भोजन ही था। लोमड़ी तो नदी में चल नहीं सकती थी। बैल उसे अपने पीठ पर बिठाकर नदी पार ले गया। वहां उन्होंने पेट भरकर खूब खाया। लोमड़ी ने तो नदी के किनारे मेंढक भी इतने खाए कि उससे खड़ा होना भी मुश्किल हो गया। जैसे तैसे पेट सहलाती वो बैल की पीठ पर सवार हुई। बीच धार में आकर लोमड़ी को एकाएक झटका लगा। वो चीखती हुई बोली, ये क्या किया दादा? अरे, पैर फिसल गया होगा, पानी की धार तेज है। बैल भी अनजान बनते हुए बोला। वास्तव में बात ये थी कि बैल लोमड़ी को सबक सिखाना चाहता था, इसलिए उसने ही जानबूझकर उस लोमड़ी को झटका दिया था। लोमड़ी तुरंत समझ गई कि ये बैल की जानबूझकर की गई करतूत है। पानी में वो बस डूबने ही वाली थी। जोर से चीखी, बचाओ बचाओ दादा, बचाओ! बैल उसे जान से मारना तो नहीं चाहता था, बस थोड़ा सा सबक ही देना चाहता था। बैल ने तुरंत ही आगे बढ़कर लोमड़ी को पानी की तेज धार में बहने से रोका। अपनी पीठ पर चढ़ाकर नदी पार कराई।
किनारे पर आकर बैल कहने लगा, तुझसे कुछ बात कहनी है। देख, तू ये ना समझ कि तू ही बहुत तेज तर्रार है। तुझ में चालाकी अधिक है तो मुझ में शारीरिक बल। तू ये मत सोचना कि मुझे तंग कर लेगी। लोमड़ी नीचे की ओर सिर झुकाए बैल की वे सारी ही बातें चुपचाप सुन रही थी। बैल फिर बोला, सुन, तू मेरे साथ नहीं रहना चाहती है तो अभी से अलग रास्ते पर चली जा। मेरे साथ रहना है तो वफादारी से रहना होगा। मित्रता में एक दूसरे के साथ छल करना बहुत बुरा है। जब तक मन मिलते हैं तभी तक मित्रता होती है और तभी साथ रहना अच्छा लगता है। तेरे मन में मेरे लिए प्यार नहीं है। तू मेरा कुछ भी भला नहीं सोच सकती है, जिसे चाहे उसे दोस्त बना। लोमड़ी की समझ में अपनी सारी गलतियां आ गई थी। समय समय पर उसने बैल के साथ जो बुरा व्यवहार किया था वो भी उसे याद आ रहा था। आज की घटना को छोड़कर बैल ने तो सदैव उसे माफ ही किया था, सदैव उसका हित ही सोचा था। ऐसा सीधा और भलाई करने वाला दोस्त लोमड़ी को मिलता भी कहाँ। वो आगे बढ़ी और बैल के मुंह से अपना मुंह रगड़ते हुए बोली, दादा अब की बार माफ कर दो, फिर कभी गलती करूँ तो मेरे कान पकड़कर खींचना। अब सब भूल जाओ, हम फिर से मित्र हैं। बैल ने भी उसके सारे अपराध भूलकर उसको फिर से मित्र बना लिया था।